দেখা কি লোক দিল মে বাংলাদেশি কে বাঙালি কে ইত্যাদি প্যার বাংলাদেশ ভিজিট করুন ইউটিউব অথবা ফেসবুক ব্লগিং এটি একটি স্বাধীন পেশা এই ব্লগিং এর মাধ্যমে দেশে বিদেশে ঘোরা যায় এবং সেখানকার কৃষ্টি কালচার তুলে ধরা যায় ভিডিওর মাধ্যমে এমন একটি ভিডিও তৈরি করার জন্য বাংলাদেশ থেকে একজন তরুণী নিগার দিন নেহার তিনি পাকিস্তানে গিয়েছিলেন সেখানে ব্লগ তৈরি করতে গিয়ে তিনি আর ফেরত আসে পাকিস্তানের এনভায়রনমেন্ট পাকিস্তানের মানুষের প্রেমে পড়ে গিয়েছে তাদের এই ভালোবাসায় শিখতে হয়ে তিনি পাকিস্তানেই থেকে গেছে সেখানে একটি টিভি চ্যানেলে যুক্ত হয়েছেন তার নিজস্ব একটি ট্রাভেল এজেন্সি তৈরি করেছেন সেই সাথে তিনি বাংলাদেশ এবং পাকিস্তান নিয়ে কী ভাবছেন সেই বিষয়টি তিনি তুলে ধরেছেন পাকিস্তানের একটি ইউটিউব চ্যানেল সোনো মিডিয়াকে चलो नाम देखी निगर दिल नहर बांग्लादेश एवं पाकिस्तान ने की कैसे बांग्लादेश से पाकिस्तान आई है बेसिकली uh, मेरी फैमिली फ्रेंड्स है इधर uh, पाकिस्तान में तो फिर मैं उसी सिलसिले में आई थी फॉर थ्री मंथ्स के मुझे मिले थे इसके बाद जब मैं पाकिस्तान आई तो मुझे पाकिस्तान बहुत अच्छे लगने लगे और पाकिस्तान के लोग मुझे अच्छे लगे तो फिर मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की वेसिटी इसके बाद मैंने इधर के बांग्ला जो न्यूज़ चैनल है उसके मैंने एज ए न्यूज़ एंकर भी ज्वाइन किया और तब से मैं पाकिस्तान एक्सप्लोर कर रही हूँ और ये न्यूज़ वगैरह के काम तो अब का रही हूँ लेकिन अभी मैंने ट्रैवल एजेंसी के साथ भी काम करी या जो लोग बांग्लादेश से पाकिस्तान आना में बांग्लादेशी के लिए बंगाली के लिए इतना प्यार है तो मैंने सोचा कि चीज़ को मैं दिखाती हूँ मैं चाहती हूँ कि दोनों कंट्री के लोग जो ना एक दूसरे को विजिट करें एक दूसरे के बारे में जाने जैसे कि दोनों के दरमियान एक अच्छा तालुका बने बांग्लादेश में भी बहुत खूबसूरत जगह है जैसे है फ़िलेट है रंगामाटी है बहुत खूबसूरत जगह है तो पाक, शायद पाकिस्तानी को पता भी नहीं जैसे हमें पाकिस्तान के बारे में पता नहीं मैं चाहती तो थी देखिए एक कंट्री विजिट करें फिर जाकर हमें पता चलेगा मेरे इधर के रहने का यही इरादा है पहले इस इरादे से नहीं आई थी मुझे पाकिस्तान अच्छा लगा मेरे तो लोगों को जो गलत कंसेप्शन है पाकिस्तान ऐसा है वैसे है इस चीज़ को ख़त्म करना है बांग्लादेशियों के दिल से ख़त्म करना है सबसे पहले और बाकी मैं चाहती हूँ कि बांग्लादेशी ग्रुप्स आए मुझे मेरे लिए ना पाकिस्तान के लिए इतना प्यार है ना मतलब ये नहीं कि लोगों को लगता है पाकिस्तान के लिए प्यार है ये नहीं कि पाकिस्तान की खूबसूरती ने मुझे पागल कर दिया बांग्लादेश और पाकिस्तान में क्या सिमिलैरिटीज़ देखती हैं लाहौर में है ना हम अभी तो आप मैं ये कहूँगी लाहौर और ढाका सैन है हमारी ओल्ड ढाका है पुराना ढाका और न्यू ढाका भी है तो सेम मतलब ये जो आसपास पास में देख रही हूँ सेम आपको लगेगा ये ढाका है लाहौर के जैसे मशहूर खाना है ना हमारे ओल्ड ढाका में भी बहुत मजे का खाना मिलता है जैसे कि ये कच्ची बिरयानी मिलता है और बहुत सारे ओल्ड वो मुगलाई उस टाइम के मुगल जमाने के खाना मिलता है और दूसरा ये है कि लॉन्गेस्ट सी वी से कॉक्स बाज़ार है सिलेट में टी गार्डन है इतना मतलब इधर टी गार्डन इतना ये नहीं है शायद मंसरा साइड में एक है लेकिन बांग्लादेश में टी गार्डन बहुत बड़ा टी गार्डन है रंगामाटी है कुछ हिल्स एरिया भी है और हमारे नॉर्थ

আপনারা নিগার দিল নেহার সম্পর্কে কি ভাবছেন সেটি আমাদের কমেন্ট বক্সে জানাবেন সেই সাথে আপনার মূল্যবান মতামত দিয়ে আমাদের আগামীর ভিডিও বানানোর জন্য উৎসাহ প্রদান করবেন